नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुर्तज़ा खान और आप देख रहे हैं मुर्तज़ा स्टोरीज। 30 मई 2019 को यानी कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दोबारा प्रधानमंत्री पद की शपथ ली है और वो देश के दोबारा प्रधानमंत्री बने। और वहीं बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने भी शपथ ली है, वो गृह मंत्री बने देश के, और राजनाथ सिंह को हटा दिया गया है गृह मंत्री पद से। तो दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी को लोकसभा इलेक्शन 2019 में अपने अकेले दम पे 303 सीटें मिली हैं, वहीं जो एनडीए गठबंधन है उसे 353 सीटें मिली हैं। इस प्रचंड जीत के बाद अब ये सवाल उठने लगा है कि ईवीएम को हैक करके भारतीय जनता पार्टी दोबारा सत्ता में आई है, क्या ईवीएम को टेम्परिंग करके एनडीए गठबंधन दोबारा सत्ता में आई, क्या चुनाव आयोग इनसे मिला हुआ है? चुनाव आयोग पे भी सवाल उठने लगे। तो दोस्तों, मैंने इस पर आपके लिए एक वीडियो बनाई थी कुछ दिन पहले ही, और उसमें बताया था कि हर कहीं से अब आवाज उठने लगी ईवीएम के खिलाफ, जहां से मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, राजस्थान, दिल्ली, उत्तर प्रदेश और गुजरात में भी इनका जो गढ़ है भारतीय जनता पार्टी का, सूरत में भी प्रदर्शन हुआ। मैंने आपके लिए इस पर वीडियो बनाई थी और बताया था कि कहां-कहां प्रदर्शन हो रहा है ईवीएम के खिलाफ। उनकी मांग दो है कि ईवीएम को रद्द कर देना चाहिए और आने वाले चुनाव बैलेट पेपर से होने चाहिए, और ये भी चुनाव हुआ वो भी रद्द होना चाहिए और उसको दोबारा चुनाव बैलेट पेपर से होना चाहिए। और इस समाज में जो भी प्रदर्शन कर रहा है दोस्तों, वो सभी समाज के लोग हैं, हिंदू भी हैं, मुस्लिम भी हैं, बहुजन समाज के भी हैं, सिख समाज के भी हैं, सभी समाज के इस ईवीएम के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। और इनकी मांग यही है कि बैलेट पेपर आना चाहिए और ईवीएम को खत्म कर देना चाहिए, आने वाले चुनाव बैलेट पेपर से होने चाहिए। इनकी मांग ये है। अब दोस्तों, बड़ी खबर ये निकल कर आ रही है, ये जो सब प्रदर्शनकारी है, ये जो सब समाज के लोग प्रदर्शन कर रहे हैं ईवीएम के खिलाफ, वो कह रहे हैं कि बैलेट पेपर आना चाहिए और बैलेट पेपर से चुनाव होना चाहिए। बड़ी खबर निकल कर आ रही है कि ये समाज एक दिन भारत बंद बुलाने वाले हैं और चुनाव आयोग पर प्रेशर डालने वाले हैं और कहने वाले हैं कि ईवीएम को खत्म कर देना चाहिए और बैलेट पेपर से होना चाहिए। ये सभी अभी इन्होंने डिसाइड नहीं किया है कि किस दिन ये भारत बंद बुलाएंगे, किस तारीख को बुलाएंगे, अभी इस पर कोई भी उन्होंने जवाब नहीं दिया, डिसाइड नहीं किया। ये सारे समाज बैठकर और एक दिन भारत बंद का ऐलान करने वाले हैं। उस दिन ये भारत बंद का ऐलान करने वाले हैं और कहने वाले हैं चुनाव आयोग से कि चुनाव आयोग के बैलेट पेपर आना चाहिए और ईवीएम को खत्म कर देना चाहिए। वहीं दोस्तों, सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो प्रदर्शनकारी हैं, सभी समाज के लोग जो हैं, ये देश की जो जनता है, इनके पीछे कोई भी नेता नहीं है, खुद ही एकजुट हो रहे हैं ईवीएम के खिलाफ। यानी जागरूक हो रही है जनता, जो देश की जनता है वो जागरूक हो रही है और ईवीएम के खिलाफ कह रही है कि ईवीएम हैक करके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दोबारा सत्ता में आए, ईवीएम को खत्म कर देना चाहिए और बैलेट पेपर से आने वाले चुनाव होने चाहिए। इन सभी समाज के लोगों की ये मांग है। दोस्तों, जब ईवीएम पे इतनी जनता सवाल उठा रही है तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चुनाव आयोग को सामने आकर जवाब देने चाहिए। अगर वो जवाब नहीं दे रहा है तो ईवीएम को खत्म करके बैलेट पेपर उसे लाना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए आप क्या सोचते हैं, लोकसभा इलेक्शन 2019 में क्या हैक करके भारतीय जनता पार्टी दोबारा सत्ता में आई है? और बैलेट पेपर के बारे में आप क्या सोचते हैं? आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दिए। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दिए, ताकि हम जब भी नई वीडियो लेकर आएंगे तो आपको पता चल जाएगा। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को भी जरूर लाइक कर दिया, क्योंकि मैं वहां पर हमेशा एक्टिव रहता हूँ और अच्छी वीडियो डालता रहता हूँ। चलिए, इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।